हमें खर्राटे क्यों आते हैं, या फिर ग्लोबल वार्मिंग क्या है, या एक ऐसा युद्ध जो कि 38 मिनट में ही समाप्त हो गया। जानने के लिए ऐसे इमेजिंग फैक्ट्स को देखते रहिए वीडियो लास्ट तक। ग्लोबल वार्मिंग बहुत ही बढ़ रहा है, ये वर्ड आपने जरूर से ही सुना होगा, पर क्या आप जानते हैं आखिर ग्लोबल वार्मिंग किससे कहते हैं? तो चलिए आज हम आपको बताते हैं। तो दरअसल पृथ्वी के तापमान में जो भी वृद्धि होती है उसे ग्लोबल वार्मिंग के नाम से जाना जाता है। और पृथ्वी के तापमान में 20वीं सदी से लगभग 1.1 डिग्री फ़ारेनहाइट की वृद्धि हुई है। और इतना तापमान पिछले 400 सालों में भी नहीं बढ़ा है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर 20वीं सदी से ही इतना तापमान क्यों बढ़ा? तो इसका कारण है कार्बन डाइऑक्साइड और वायु प्रदूषण। क्योंकि जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और वायु प्रदूषण बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ही वह हमारे वायुमंडल में चादर की तरह जमा होते जा रहे हैं, और वह सूर्य से आने वाली गर्मी को यहीं पर कैद कर देते हैं और धरती का तापमान बढ़ जाता है, जिस वजह से बहुत सारे ग्लेशियर पिघल रहे हैं और सागरों का लेवल बढ़ता चला जा रहा है। और अगर इसे कम नहीं किया गया तो बहुत सारे द्वीप और तटीय क्षेत्र पूरी तरीके से पानी में भी डूब सकते हैं, और इसकी वजह से गर्मी, सूखा और बाढ़ जैसी अन्य समस्याएं भी सामने आ सकती हैं। अब आप सोच सकते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग को अगर कम नहीं किया गया तो हमें कितना नुकसान हो सकता है। अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि आखिर हम ग्लोबल वार्मिंग को कैसे कम कर सकते हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए आप पेट्रोल कार्स और व्हीकल्स की जगह इलेक्ट्रिक कार और व्हीकल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, और आप लकड़ी वाले चूल्हे की जगह गैस चूल्हे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों चीजों से काफी हद तक ग्लोबल वार्मिंग कम हो सकती है। अगर आपसे कोई भी ये सवाल करता है कि फुटबॉल खेलने के लिए क्या क्या चाहिए होता है, तो आपका जवाब यही होगा कि सबसे पहले तो एक फुटबॉल जिसके साथ हम खेल सके, और कुछ लोग जो कि खेलने में हमारी मदद करेंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं पश्चिमी अफ्रीका में मातमी जनजाति के लोग रहते हैं, और ये लोग फुटबॉल खेलने के लिए मर चुके इंसानों के खोपड़ियों का इस्तेमाल करते हैं। और वैसे अगर आपको कोई भी इनवाइट करता है उनके साथ फुटबॉल खेलने के लिए, तो क्या आप खोपड़ियों से फुटबॉल खेलने के लिए उनके पास जाएंगे? हमें कमेंट में जरूर बताएं। अजब गजब नियम कानूनों के बारे में आपने जरूर से ही सुना होगा, पर क्या आप जानते हैं अमेरिका में एक शहर है जिसका नाम है नेब्रास्का, और अगर वहाँ के चर्च में आपने छींका तो आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। वैसे इस बात को सुनने के बाद कोई भी वहाँ पे नहीं जाना चाहेगा, क्योंकि छींक के ऊपर किसी की भी कंट्रोल नहीं होता है, छींक कहीं भी आ सकती है। और अगर आप कभी भी छींक रोकने की कोशिश करते हैं तो आपके शरीर पे इसके बहुत ही खराब यानी कि बुरे प्रभाव पड़ते हैं। अगर आपको किसी भी पार्टी या फिर सेलिब्रेशन में जाना होता होगा तो आप शूज जरूर से ही पहनते होंगे, और जब भी कभी भी आप शूज पहनते होंगे तो आप शूज के साथ मोजे यानी कि जुराब भी पहन के जरूर से ही जाते होंगे। पर क्या आप जानते हैं कि जो अल्बर्ट आइंस्टाइन थे उन्होंने अपने पूरी जिंदगी में मोजे यानी कि जुराब नहीं पहना था। अब आप सोचिए कि जो इतने बड़े साइंटिस्ट थे और हर जगह पर उनका आना जाना लगा रहता था, फिर भी वह कभी भी मोजे नहीं पहने। टाइटैनिक के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो कि अपने जमाने की एक बहुत ही मशहूर और बड़ी शिप थी। पर क्या आप जानते हैं कि अगर आप टाइटैनिक को सीधे खड़ा कर देते हैं तो ये अपने टाइम के सभी बिल्डिंगों से ऊंची हो जाएगी। आप दुनिया के बहुत ही बड़े और भयंकर युद्धों के बारे में जानते ही होंगे, जैसे कि वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2। पर क्या आप दुनिया के सबसे ज्यादा छोटे युद्ध के बारे में जानते हैं? तो दुनिया का सबसे छोटा युद्ध इंग्लैंड और ज़ांज़ीबार के बीच 1896 ईस्वी में हुआ था, जिसमें ज़ांज़ीबार ने 38 मिनट बाद ही सरेंडर कर दिया था। यानी कि संकोच कीजिए कि किन्हीं दो देशों के बीच 6 बजे युद्ध आरंभ होता है, लेकिन 6:38 तक ही दूसरा देश सरेंडर कर देता है। तो आपको कैसा लगेगा? वॉकिंग के बारे में तो आप जानते ही होंगे, हम उसी वॉकिंग की बात नहीं कर रहे हैं जो कि केवल सुबह में की जाती है। हम उस समय टाइम्स की बात कर रहे हैं जब कभी भी आप चलते हैं लेते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है कि एक इंसान अपने पूरे जीवन में कितना चलता है? तो एक इंसान अपने टोटल लाइफ में लगभग 2 लाख किलोमीटर तक चल देता है। आप में से बहुत सारे लोग लॉन्ग ड्राइव पसंद करते होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग जब लॉन्ग ड्राइव करते हैं तो उन्हें नींद आ जाती है और वो सोचते हैं काश इसका कोई इलाज होता। तो इसका भी इलाज है। लॉन्ग ड्राइव करते समय आप कॉमेडी सुन सकते हैं, और कॉमेडी सुनने से आपको नींद नहीं आएगी। इसका मतलब ये नहीं कि कार भी ड्राइव करते रहें और कॉमेडी भी सुनते रहें। आप बीच बीच में कॉमेडी सुन सकते हैं। अगर आप लगातार कॉमेडी और कार ड्राइविंग दोनों करते हैं तो इससे एक्सीडेंट का खतरा हो सकता है।
एप्पल यानी कि सेब के बारे में तो आप जानते ही होंगे, पर क्या आप जानते हैं इस दुनिया में लगभग 7500 तरह के एप्पल यानी कि सेब पाए जाते हैं। यानी कि अगर आप हर रोज एक नए एप्पल को चखते हैं और उसे खाते हैं तो सभी एप्पल्स को चखने और खाने में आपको लगभग 20 साल भी लग सकते हैं। खर्राटों के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो कि बहुत सारे लोगों को नींद के दौरान आती है और उनके नाक से एक बहुत ही तेज आवाज निकलती है। पर क्या आपने कभी सोचा है आखिर खर्राटे क्यों आते हैं? तो खर्राटे आने का कारण नींद में आपकी सांस का अवरुद्ध हो जाना है। जब कभी भी आप गहरी नींद में सोते हैं तो आपके शरीर की सभी मांसपेशियों को आराम मिलता है और इसी दौरान कुछ लोगों के गले के ऊतक इतने ढीले हो जाते हैं कि वह वायु मार्ग को आंशिक रूप से ब्लॉक करने की कोशिश करने लगते हैं और ऐसी स्थिति में कंपन होता है और कंपन से खर्राटों की आवाज निकलने लग जाती है। इसके दूसरे कारण भी हो सकते हैं, जैसे कि छोटा गर्दन, मोटापा और भी बहुत सारे कारण। और अगर कोई भी इंसान ज्यादा शराब पीता है तो भी उसे खर्राटे आ सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वीडियो के एक प्यार से सवाल की तरफ। तो आज का सवाल ये है कि खाना खाने के बाद नहाने से क्या होता है? अगर आपको आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिए, और अगर आंसर नहीं पता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। क्योंकि इस वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका आंसर हमारे आने वाली वीडियो में मौजूद है। और साथ ही अगर वीडियो पसंद है तो इसे लाइक जरूर से कर दीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इन जानकारियों के बारे में जान सकें। तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।